video I explained you Newton's first law of motion. And Newton's first law of motion is also known as law of inertia. It means कि जो न्यूटन का फर्स्ट लॉ है उसे हम क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ इनर्शिया. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इनर्शिया, क्या होता है इनर्शिया, कि अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहना चाहेगा, ठीक है, और अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो मोशन में रहना चाहेगा. एंड इफ एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग इन द सेम डायरेक्शन सो इट टेंड्स टू रिमेन इन द सेम डायरेक्शन. So three things are there in this. What is the first thing? If an object is in rest, it tends to remain in which state? Rest. If a book is lying on a table, so it tends to remain in which state? Rest. Until we will apply a force to change its state. Second thing is, if an object is in motion, अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो किस में रहना चाहेगा, इट टेंड्स टू रिमेन इन विच स्टेट, मोशन, जब तक कि हम उसको फोर्स लगाकर रेस्ट पर ना ले आए. जैसे कि सपोज अ बॉल इज मूविंग, सो इट विल रिमेन, इट इज इन विच स्टेट, इट इज इन विच स्टेट, मोशन स्टेट. सो वी विल अप्लाई अ फोर्स ऑन द बॉल टू ब्रिंग इट इन विच स्टेट, रेस्ट. थर्ड इज, If an object is moving in the same direction, अगर object किसी direction में move कर रहा है, suppose if an object is moving in a straight line, so it tends to remain in which line? It tends to remain in straight line. So it tends to remain in the same direction until we will apply a force to change the state. So this is a law of inertia. Yeah. Suppose if I will give you an example, like an interesting basketball match is going on and you are called that you have to attend a physics class. Do you want to come? No. So in that state, you are in which state? Motion. Do you want to come in rest state? No. So this is the inertia. It means ki jo aap, agar aap rest mein hai, toh aap kis mein rehna chahenge? Rest mein. अगर आप मोशन में हैं तो आप किस में रहना चाहेंगे? मोशन में. एंड इफ एन ऑब्जेक्ट इज मूविंग इन दैट डायरेक्शन, सो इट टेंड्स टू रिमेन इन दिस सेम डायरेक्शन अंटिल वी विल अप्लाई अ फोर्स टू चेंज द स्टेट. सो दिस इज नोन एज व्हाट, दिस इज नोन एज इनर्शिया. सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ इनर्शिया? द टेंडेंसी ऑफ एन ऑब्जेक्ट टू रेजिस्ट द चेंज ऑफ स्टेट. जो टेंडेंसी ऑब्जेक्ट की स्टेट को चेंज ना होने की, दैट इज नोन एज व्हाट, इनर्शिया. नाउ देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ इनर्शिया, टाइप्स ऑफ इनर्शिया. फर्स्ट इनर्शिया इज इनर्शिया ऑफ रेस्ट. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इनर्शिया ऑफ रेस्ट? It means if an object is in rest state, it tends to remain in which state? Rest. Until force is applied to change the state. There are very good examples of it. जितने भी आपके real life situations के examples हैं, कोई भी आप example ले लो real life का, that are related to three things. These all types of inertia. One, inertia of rest. Second, inertia of motion. Inertia of motion. And the third is inertia of direction. So, three types of inertia are there. Inertia of rest, inertia of motion, and inertia of direction. इनर्शिया ऑफ रेस्ट मीन्स ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो रेस्ट में रहना चाहेगा. इनर्शिया ऑफ मोशन मीन्स अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो मोशन में रहना चाहेगा. इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन मीन्स अगर ऑब्जेक्ट किसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो वो उसी डायरेक्शन में मूव करना चाहेगा. दैट इज व्हाट इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. जितने भी रियल लाइफ के एग्जाम्पल्स हैं दैट विल कम इन दीज थ्री इनर्शिया,
inertia of rest, inertia of motion and inertia of direction. So first of all, I will take applications of inertia of rest. क्या uses है, क्या advantage है inertia of rest के. The first example of inertia of rest, that is if you are sitting in a stationary bus. अगर आप किसी stationary bus में बैठे हैं और बस एकदम से start होती है तो बताइए क्या होता है. What will happen? You will fall in which direction? You will fall in backward direction. So this is because of what? Inertia of rest. So first real life example I am taking. This is the first example. A passenger sitting in a stationary bus. Sitting in a stationary bus. Will tend to fall. backward. It means अगर कोई person stationary bus में बैठा है तो वो कहां गिरेगा? Backward गिरेगा when a bus starts suddenly. अगर बस एकदम से चलेगी तो क्या होगा? पर्सन कहां पर गिरेगा? पीछे की तरफ गिरेगा. व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस? दिस इज बिकॉज ऑफ व्हाट? इनर्शिया ऑफ रेस्ट. अब बताइए इनिशियली पैसेंजर और बस किस स्टेट में थे? दे वर इन विच स्टेट? रेस्ट स्टेट, बिकॉज द बस वॉज इन विच स्टेट? रेस्ट. अब जब बस एकदम से स्टार्ट होगी तो बस कौन सी स्टेट में आएगी? मोशन. And your lower part of the body, it means your feet, which are in contact with the bus, will also come in which state? Motion. But tell me your upper part was in which state? Upper part was also was in which state? Rest. And it will oppose which state? Motion state. That's why the person will fall backward. So initially, I am telling you that bus and person was in which state? They were in which state? Rest. Because the bus and person was in which state? Rest. When the bus will start, then bus will come in which state? Bus will come in which state? Motion. And the feet of a person which is in contact with the bus, that will also come in which state? Motion. But the upper part of the person which was in contact with the seat of a bus, that was in which state? Rest. So it tends to remain in which state? Rest. So jo upper part hai person ka, upper part of a body, upper part of a person will remain in which state? It tends to remain in which state? Rest state. किसकी वजह से? बिकॉज इट हैज अ प्रॉपर्टी ऑफ व्हाट? इनर्शिया ऑफ रेस्ट. ड्यू टू विच द पर्सन टेंड्स टू रिमेन इन विच स्टेट? रेस्ट. एंड इट विल अपोज विच स्टेट? मोशन. ड्यू टू विच व्हाट विल हैपन? द पर्सन विल फॉल बैकवर्ड. सो दिस इज वन एग्जाम्पल ऑफ इनर्शिया ऑफ रेस्ट. अनदर एग्जाम्पल ऑफ इनर्शिया ऑफ रेस्ट इज लाइक इफ वी आर टेकिंग अ कार्पेट एंड कार्पेट इज बीटन विद स्टिक. अगर आपने कार्पेट लिया और कार्पेट को स्टिक से बीट करते हैं तो व्हाट विल हैपन? द डस्ट गेट सेपरेटेड फ्रॉम इट. यस. सो व्हाई दिस हैपन्स? दिस इज ऑल्सो बिकॉज ऑफ इनर्शिया ऑफ रेस्ट. सो सेकेंड एग्जाम्पल इज व्हेन अ कार्पेट इज बीटन विद स्टिक. अगर हम कार्पेट को स्टिक से बीट करते हैं, इज बीटन with a stick, dust gets separated. Dust gets separated from it. Dust जो है वो उससे separate हो जाएगी. अब now we will explain in the same manner. Like I have explained you the first example, in the same manner I will explain you this example.
initially tell me the carpet and stick, sorry, carpet and dust was in which state initially? तो जो कारपेट और डस्ट थे वो कौन से स्टेट में थे? बोथ वर इन विच स्टेट? दे वर इन विच स्टेट? रेस्ट. क्लियर? जब हमने उसको बीट नहीं किया था स्टिक से तब इनिशियली वो कौन से स्टेट में थे? रेस्ट. अब जब आप कारपेट को स्टिक से बीट करते हैं तो आपने फोर्स किसके ऊपर अप्लाई करी? कारपेट के ऊपर या डस्ट के ऊपर? यू हैव बीटन द कारपेट, इट मीन्स यू हैव अप्लाइड द फोर्स ऑन कारपेट. It means the carpet will come in which state? It will come in which state? Motion. But the dust was in which state? Rest. And it will tend to remain in which state? Rest. So dust कौन सी स्टेट में रहेगा? वो कौन सी स्टेट में रहेगा? रेस्ट स्टेट में. Because of which property? Because of this property, inertia of rest. That's why the dust gets separated. It means the carpet will come in motion, but the dust will remain in rest state due to inertia of rest. That's why the dust will get separated from the carpet. Now the third example is, if we shake, this is the third example, if we shake a branches, if we shake branches of a tree, then leaves get separated. Yeah. Suppose if I am drawing, this is the, these are the, this is a tree. सो व्हाट आर यू डूइंग? आपने क्या शेक किया? ये ब्रांचेस शेक कर रही है, आप इसको पकड़ रहे हो और इसको शेक कर रहे हो. जब आप इसको शेक करोगे तो जो ये लीव्स है ये क्या हो जाएंगी? इससे सेपरेट हो जाएंगी. व्हाट इज द रीजन? अब आप मुझे बताइए, शेक करने से पहले ब्रांचेस और लीव्स कौन से स्टेट में थे? रेस्ट. सो आई एम राइटिंग इनिशियली लीव्स एंड ब्रांचेस वर इन विच स्टेट? दे वर इन विच स्टेट? रेस्ट. अब आपने फोर्स किसके ऊपर अप्लाई करी? आपने फोर्स किसके ऊपर अप्लाई करी? ब्रांचेस के ऊपर. क्या आपने लीव्स के ऊपर फोर्स अप्लाई करी है? नहीं. आपने फोर्स लगाई है ब्रांचेस के ऊपर. दैट्स वाई ब्रांचेस विल कम इन विच स्टेट? मोशन. बिकॉज यू आर शेकिंग इट, इट विल कम इन विच स्टेट? मोशन. बट द लीव्स टेंड्स टू रिमेन इन विच स्टेट? रेस्ट. बिकॉज ऑफ विच प्रॉपर्टी? इनर्शिया ऑफ रेस्ट. दैट्स वाई व्हाट विल हैपन? इट विल गेट सेपरेटेड. इट मीन्स जो ब्रांचेस होंगी वो तो आपकी किसमें आ जाएंगी? मोशन में. लेकिन लीव्स वहीं पर ही रहना चाहेगी. इट डोंट वॉन्ट टू मूव. बिकॉज ऑफ विच प्रॉपर्टी? इनर्शिया ऑफ रेस्ट. दैट्स वाई द लीव्स गेट सेपरेटेड फ्रॉम द ब्रांचेस इफ वी आर शेकिंग इट. इन द सेम मैनर अगर सपोज यहाँ पे फ्रूट्स है या और आपका जो हाथ है वो वहां तक नहीं पहुंच रहा है, सो व्हाट विल यू डू? यू विल शेक द ब्रांचेस. और जब आप उसको शेक करोगे देन व्हाट विल हैपन? द फ्रूट्स विल फॉल डाउन. या नाउ द सेकेंड इज, दीज आर द थ्री एग्जाम्पल्स आई हैव एक्सप्लेन. नाउ द सेकेंड इनर्शिया, दैट इज व्हाट? इनर्शिया ऑफ मोशन. Second type of inertia is inertia of motion. Now what is inertia of motion? It means कि अगर object motion में है तो वो किस में रहना चाहेगा? Motion में. और वो किसको oppose करेगा? It will oppose the rest state. Like same example which I have taken, in the person is sitting in a stationary bus. In I have taken this example in inertia of rest. Same example I am taking, but now the bus is in which state? Motion. So if a passenger is sitting in a moving bus and the bus will stop suddenly, what will happen? The person will fall in which direction? Person will fall in the forward direction. So first example, a passenger sitting in a
bus will fall forward when a bus stops suddenly. कभी आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा कि अगर आप सपोज कार में बैठे हैं और कार एकदम से रुकती है, देन व्हाट विल हैपन? यू विल फॉल इन विच डायरेक्शन? यू विल फॉल इन फॉरवर्ड डायरेक्शन. सो सेम इज हैपनिंग हियर कि अगर आप बस में बैठे हैं, बस इज इन द मोशन पोजीशन, और जब बस एकदम से रुकेगी, यू विल फॉल इन विच डायरेक्शन? फॉरवर्ड डायरेक्शन. नाउ इन द सेम मैनर आई विल एक्सप्लेन. इनिशियली tell me passenger and bus was in which state? Both were in which state? Motion state. Passenger and bus both in which state? Motion state. अब जब bus रुकेगी तो bus कौन से state में आएगी? When the bus will stop suddenly, bus will come in which state? Bus will come in the rest state. अब पैसेंजर का कौन सा पार्ट बॉडी का सबसे पहले रेस्ट पे आएगा? कौन सा पार्ट आएगा? लोअर पार्ट. सो लोअर पार्ट ऑफ द पर्सन्स बॉडी, लोअर पार्ट ऑफ पैसेंजर बॉडी विल आल्सो कम इन विच स्टेट? रेस्ट. व्हाई इट विल कम इन रेस्ट स्टेट? बिकॉज इट इज इन कॉन्टेक्ट विद द फ्लोर ऑफ बस. लेकिन जो अपर पार्ट है पैसेंजर की बॉडी का, अपर पार्ट, वो कौन सी स्टेट में रहना चाहेगा? दैट टेंड्स टू रिमेन इन विच स्टेट? इट टेंड्स टू रिमेन इन द मोशन स्टेट. बिकॉज ऑफ विच प्रॉपर्टी? इनर्शिया ऑफ मोशन. क्योंकि वो किसके कॉन्टेक्ट में है? वो सीट के कॉन्टेक्ट में है. क्लियर? तो सबसे पहले रेस्ट में लोअर पार्ट आएगा, एंड अपर पार्ट उस स्टेट को अपोज करेगा. वो मोशन में था, इट टेंड्स टू रिमेन इन मोशन स्टेट. तो जब वो उस स्टेट को अपोज करेगा, तब वो क्या होगी? पर्सन की बॉडी किस में गएगी? दैट विल फॉल इन विच डायरेक्शन? फॉरवर्ड डायरेक्शन. क्लियर? सो इनिशियली पैसेंजर एंड बस वॉज इन विच स्टेट? मोशन. वेन द बस विल स्टॉप सडनली, बस विल कम इन विच स्टेट? रेस्ट. The person's lower part, which is in contact with the floor of the bus, will also come in which state? Rest. But the upper part tends to remain in the motion position because it is in contact with the seat of a bus. Due to which property? Inertia of motion. That's why what will happen? The person will fall in which direction? Forward direction. इसी फॉरवर्ड मोशन को स्टॉप करने के लिए पैसेंजर्स आर एडवाइज्ड दैट दे हैव टू वियर द सीट बेल्ट. क्लियर? जब हम कार की फ्रंट सीट पर बैठते हैं तो क्या एडवाइस किया जाता है ड्राइवर को एंड द पर्सन हु इज आल्सो सिटिंग देयर? सो दैट इज एडवाइज्ड टू वियर द सीट बेल्ट, जिससे कि अगर आप आगे एकदम से गिर गए तो जो आपका जो फॉरवर्ड मोशन है वो स्लो डाउन हो जाएगा. That's why the person will not be injured so much. Now the second example of this inertia of motion. If a person wants to jump from a moving bus, अगर person चलती हुई bus से उतरता है, नहीं? तो क्या advice किया जाता है उसको? कि that the person should move in the same direction in which the train was moving. Yeah? अगर पर्सन नहीं चलेगा देन व्हाट विल हैपन? द पर्सन विल फॉल डाउन. सो व्हेन अ पर्सन जंप्स आउट फ्रॉम अ मूविंग बस, इट इज एडवाइज्ड टू द पर्सन दैट ही शुड मूव इन द सेम डायरेक्शन इन विच द ऑब्जेक्ट वॉज मूविंग. सो व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? या अगर आप चलती हुई बस से या ट्रेन से उतरते हैं, या तो आप बताइए, इनिशियली आप और ट्रेन कौन सी स्टेट में थे? जब आप चलती बस से उतरे तो इनिशियली आप और ट्रेन कौन सी स्टेट में थे? यू बोथ, ट्रेन एंड पर्सन, वॉज इन विच स्टेट? बोथ वर इन विच स्टेट? मोशन. अब जब पर्सन चलती हुई बस से उतरेगा, क्लियर,
तो बताइए उसके जो फीट है वो किसके कॉन्टेक्ट में आएंगे, ग्राउंड के कॉन्टेक्ट में. सो द फीट ऑफ पर्सन विच विल कम टू इन कॉन्टेक्ट विद द ग्राउंड, तो बताइए वो कौन से स्टेट में आ जाएंगे, दे विल कम इन विच स्टेट, रेस्ट. लेकिन जो अपर पार्ट है पर्सन की बॉडी का वो कौन से स्टेट में रहना चाहेगा, दैट टेंड्स टू रिमेन इन विच स्टेट, मोशन. ड्यू टू विच प्रॉपर्टी, इनर्शिया ऑफ मोशन. दैट्स वाई व्हाट विल हैपन, इट इज एडवाइज्ड टू द पर्सन दैट ही शुड मूव इन द सेम डायरेक्शन इन विच द ट्रेन वॉज मूविंग, या अदरवाइज व्हाट विल हैपन, द पर्सन विल फॉल डाउन, क्योंकि उसकी बॉडी का लोअर पार्ट तो रेस्ट में आ चुका है, लेकिन अपर पार्ट कहाँ आएगा, रेस्ट में नहीं रहेगा, वो किस में रहेगा, मोशन में ही रहेगा. तो उसको उस स्टेट में लाने के लिए उसको ही शुड ट्रेवल सम डिस्टेंस, अदरवाइज द पर्सन मे फॉल डाउन. सो दिस इज द सेकेंड एग्जाम्पल, इफ अ पर्सन जम्प्स आउट फ्रॉम अ मूविंग बस ही मे फॉल डाउन बिकॉज ऑफ दिस प्रॉपर्टी इनर्शिया ऑफ मोशन. Now the third is inertia of direction. What is the meaning of inertia of direction? कि अगर object same direction में move कर रहा है, suppose object was moving in the straight line, so it tends to remain in which line, straight line. It will oppose the other direction. Suppose curved path आएगा, so it will oppose that direction. So this is known as inertia of direction. Suppose you are sitting in a car and car is moving in a straight line. Yeah, car जो है वो सीधे जा रही है. अब car एकदम से sharp turn करती है. Yeah, तो आप क्या होते हैं? Either you will fall this side. अगर car इधर की side turn करी है, तो आप क्या करेंगे? इधर की side गिर जाएंगे. क्यों गिरेंगे? Because आप कौन सी state में थे? कौन सी direction में move कर रहे थे? You were moving in state direction. और आप इसी direction में ही रहना चाहेंगे. आप क्या करेंगे? उस sideward direction को क्या करेंगे? Oppose करेंगे. Sideward direction को you will oppose. That's why you will fall in which direction? Sideward direction. So this is called what? Inertia of direction. और अगर आप साइड डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, सपोज आप इसी तरह से मूव कर रहे हैं कर्व्ड पाथ में, तो आप किस डायरेक्शन को अपोज करेंगे? यू विल अपोज द स्ट्रेट डायरेक्शन. या तो इसी को क्या बोलते हैं? इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. सपोज इफ अ लगेज इज लाइंग ऑन द रूफ ऑफ बस, सो व्हाट इज एडवाइज्ड? इट इज एडवाइज्ड दैट वी हैव टू टाई द लगेज. क्यों टाई करना होता है लगेज को? कि अगर सपोज बस स्ट्रेट डायरेक्शन में जा रही है और बस एकदम से शार्प टर्न लेगी, तो क्या होगा? आपका लगेज भी दैट कैन आल्सो फॉल साइडवर्ड, बिकॉज द बस एंड द लगेज टेंड्स टू रिमेन इन विच डायरेक्शन, स्ट्रेट डायरेक्शन. एंड व्हेन द बस विल टेक अ टर्न, द लगेज टेंड्स टू रिमेन इन द सेम डायरेक्शन. लगेज कहां से डायरेक्शन में रहना चाहेगा? स्ट्रेट. इट विल अपोज द साइडवर्ड डायरेक्शन. वो साइडवर्ड डायरेक्शन को क्या करेगा? अपोज करेगा ड्यू टू प्रॉपर्टी ऑफ व्हाट? इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन. सो इट मींस दैट कि अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्ट किस अपनी व्हीकल के ऊपर रखना है, तो उसको क्या करना पड़ेगा? आपको उसको सिर्फ टाई करना पड़ेगा, जिससे कि वो किसको अपोज कर सके? दैट इज द इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन को अपोज कर सके. दिस इज कॉल्ड व्हाट? इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन.